यदि आपको लंबे समय से खांसी है तो कृपया उसे अनदेखा ना करें और जल्द से जल्द अपने नज़दीकी अस्पताल में ज़रूर मिलें। यह लंग कैंसर भी हो सकता है। नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर विवेक सुरैया है। मैं एक कैंसर रोग विशेषज्ञ स्वामी विवेकानंद मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल यमुनानगर में कार्यरत हूँ। लंबे समय की खांसी, बलगम में खून आना और सांस की दिक्कत रहना, यह खास तौर पर जो लोग सिगरेट या बीड़ी का सेवन करते हैं उनमें कैंसर रोग का लक्षण हो सकता है। ऐसी सूरत में ऐसे लक्षण होने पर अपने नज़दीकी किसी भी अस्पताल में ज़रूर मिलें। एक्सरे जैसी बुनियादी जांच भी आपका जल्द इलाज और स्वस्थ रहना निरीक्षित कर सकता है। लंग कैंसर की मुख्य वजह बीड़ी सेवन, सिगरेट सेवन और आजकल के माहौल में प्रदूषित हवा हो सकता है। जल्द आपको अपने लक्षण पर ध्यान देकर जांच करवाकर लंग कैंसर के बारे में पता लगता है तो जल्द जांच और जल्द इलाज आपकी जान बचा सकता है। आज के दौर में लंग कैंसर के लिए हर तरह का इलाज उपलब्ध है। सर्जरी, रेडिएशन ऑन्कोलॉजी, कीमोथेरेपी और आजकल नया आया हुआ इम्यूनोथेरेपी बहुत अच्छे रिजल्ट मुहैया करवा रहा है। तो ऐसे लक्षणों की सूरत में बिल्कुल डिले ना करें और जल्द अपनी जांच करवाएं।